ये है दुनिया के 3 सबसे रेयर सुपर बाइक्स, जो कि इतने रेयर हैं कि अगर इनमें से आपने किसी एक को भी देख लिया तो समझो आप दुनिया के सबसे लकी बंदों में से एक हो। इन तीनों बाइक्स को देखने से पहले अगर आप भी निंजा H2R के बड़े वाले फैन हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। नंबर 3 पर आती है दुनिया में सबसे अधिक पसंद की जाने वाली बाइक निंजा H2R, जिसके इस पूरे वर्ल्ड में खाली 120 यूनिट ही मौजूद है एंड इसके एक यूनिट की प्राइस है 84 लाख रुपीज। नेक्स्ट नंबर 2 पर आती है दुनिया की मोस्ट एक्सपेंसिव बाइक नाइमन मर्कस लिमिटेड एडिशन फाइटर, जिसके इस पूरे वर्ल्ड में खाली 45 यूनिट्स ही मौजूद हैं और इसकी प्राइस है 83 करोड़ रुपीस। नेक्स्ट नंबर 1 पर आती है हार्ले डेविडसन ब्लू एडिशन, जिसका इस पूरी धरती पर खाली सिंगल पीस ही मौजूद है एंड इसकी प्राइस है 13 करोड़।